राइट, फुल मत लीजिए, फुल ना लो। मतलब हाफ। तो नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है श्रवण और मैं वॉइस आर्टिस्ट हूँ और 6 सालों से भारतीय रेलवे में मैं एज अ फीमेल वॉइस अनाउंसर बोल के प्रचलित हूँ। आप जो रेलवे स्टेशन पर आवाज सुनते हैं, यात्रीगण कृपया ध्यान दीजिए, पंढरपुर पैसेंजर आ रही है। यात्रीगण कृपया ध्यान दें, गाड़ी संख्या 01414 पंढरपुर से निजामाबाद तक जाने वाली पंढरपुर निजामाबाद पैसेंजर प्लेटफॉर्म क्रमांक 3 पर आ रही है। पैसेंजर्स ट्रेन नंबर 0114 from Pandharpur to Nizamabad,